प्राइसिंग है ना वो भी इतनी महंगी नहीं है। 599 रुपीज का इसका प्राइस है प्लस टैक्सेस, मतलब टैक्सेस अलग से नहीं है, 599 के अंदर ही टैक्स है। उसके अलावा सबसे बेस्ट पार्ट कि आप इसे रीफिल करा सकते हो बार बार। वाओ, आई मीन अगर ऐसा लिटरली ऑप्शन मिले कि रीफिल करवाएंगे आप व्रत की थाली, तो व्रत क्या। तो स्टार्ट करते हैं, क्या क्या ऑप्शन है आधा बताती हूँ, आधा तुम बता दो। हाँ, जो बेसिकली प्रियंका को याद नहीं होगा वो तुम बता देना। छोलाई के लड्डू, वाओ। छोलाई के लड्डू, एक ही लड्डू है वैसे, ये देखिए। कि हाँ ये साबूदाने की पूरी इन्होंने एक टिक्की टाइप बना रखी है और सॉफ्ट है। रोलिंग के साथ 1 2 3 स्टार्ट। दुर्गा पूजा और हार्दिक शुभेच्छा रोइलो। यानी आप सभी को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। तो दुर्गा पूजा एंड नवरात्र सेम टाइम पे ही होता है और हमारा इंडिया कल्चरली इतना रिच है, तो उसी सेम टाइम पे बहुत सारी ऑप्शंस होते हैं खाने के। जहाँ एक तरफ दुर्गा पूजा में लोग फीस्ट करते हैं, वहीं नवरात्र में लोग फास्ट करते हैं। एग्जैक्टली। और जो लोग नवरात्रि में फास्ट रखते हैं वो खाने में थोड़ी लिमिटेड हो जाते हैं, जैसे चिकन से तो बिल्कुल तौबा तौबा। उसके अलावा हम प्याज नहीं खा सकते हैं और नमक में भी हम पर्टिकुलर सेंधा नमक ही खाते हैं। लेकिन आज हम आए हैं बारबेक्यू कंपनी गार्डन गैलेरिया मॉल में, सेक्टर 18 नोएडा। एग्जैक्टली। मैं इसको चढ़ाती थी, हम तो बंगाली है, फीस्ट करते हैं, बहुत खाते हैं, तुम क्या खाते हो? तो जिन लोगों को लगता है कि नवरात्रि के टाइम पे जो लोग फास्ट रखते हैं खाने में लिमिटेड ऑप्शंस होते हैं, तो उनके लिए बारबेक्यू कंपनी बहुत सारे ऑप्शंस लेकर आई है। और ये चैलेंज इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है, क्योंकि मैंने इनको बताया था कि हम तो फीस्ट करते हैं, तुम क्या खाते हो। तो बारबेक्यू कंपनी में आप लोगों को मिलेगा बहुत सारा नवरात्र ऑप्शंस। तो स्टे ट्यून्ड पूरे वीडियो में जानने के लिए कि हम क्या क्या खाने वाले हैं। लेट्स ईट प्रियंका। यस, लेट्स गो। शमक राइस, कुट्टू की पूरी, कुट्टू का पनीर टिक्का। कुट्टू इतना फेवरेट क्यों है? क्योंकि ये बेसिकली ना ये उसमें नहीं आता, एक अन्न जिसको बोलते हैं अन्न में नहीं आता। अन्न नहीं खा सकते ना नवरात्रि लोग फास्ट करते हैं बेसिकली। हाँ, तो ये हमारे पास है स्वीट लस्सी, ये है बनाना के चिप्स, पनीर भुर्जी, कुट्टू के पकौड़े, कुट्टू की पूरी, ये सेंधा राइस। व्हाट इज इट? सेंधा इज नमक होता है। अच्छा, ये कौन सी राइस है? समय के चावल, यानी कि व्रत वाले चावल जो हैं वो है। ओके, ठीक है। ये है बनाना चिप्स का चाट। Yes. और ये है हमारे पास फ्रूट सैलेड, और ये है पनीर मखनी, ये है दही आलू, और ये कौन से लड्डू है? ओ, बहुत लाइट है ये। हाँ, ये लाइट वेट ही होता वेरी है। लाइट वेट। बेसिकली व्रत के जितना भी खाना होता है ना वो सारा लाइट होता है। अच्छा, ये थोड़ा सा बंगाली में नाड़ू बोलते हैं उसको, वैसा मुझे लग रहा है। तिल के लड्डू होते हैं वो भी ऐसा ही दिखता है और फील भी होता है एकदम लाइट वेट। ओके, पता है इसके दो तरीके के ऑप्शन होते हैं खाने के। तुम इसे दूध में डाल के भी खा सकती हो, वो थोड़ा पेट तुम्हारा अगर भर जाए, तुमको जैसे कुछ लोग होते हैं इसको सुबह 1 कप दूध पिया और दूध में ये डाल के आप पी सकते हो, तो पूरा दिन आपको भूख नहीं लगती है। तो अब मैं वो ट्राई करना चाहती हूँ जो हर फास्ट वाला बंदा ना अपना फास्ट उसी से ही खोलता है मोस्टली, ये कुट्टू की पूरी। तो ये जो कुट्टू की पूरी होती है ना, इससे पता है मोस्टली लोग अपना फास्ट खोलते हैं और ये दिन में ना एक बार ही खाते हैं, चाहे आप दोपहर में खा लो या रात में खा लो। जब मैं फास्ट रखती थी ना, मैं तो रात में ही खाती थी। तो अब इसे खाएंगे पनीर के साथ। कैसा लगा? आई एम डाइंग टू ट्राई। बता। ये ना मैजिक है, स्मोकी फ्लेवर है और बहुत चटपटा है। मतलब मैंने कभी नहीं सोचा था कि व्रत का खाना इतना टेस्टी होगा, इतना डिलीशियस होगा। इसमें ना मेरी मम्मी के हाथ जैसा स्वाद है दही आलू में। दही आलू ट्राई करने जा रही हूँ मैं विद सम पूरी, कुट्टू का पूरी। कुट्टू इज अ वेरी क्यूट नेम, कुट्टू। कुट्टू और सिंगाड़े, ये दो चीजें होती है जो व्रत के उसमें यूज होती है, आटे में। एक्चुअली बहुत डिफरेंट फ्लेवर्स है। मतलब मैंने कभी इतना सारा एक ही थाली में इतना सारा फ्लेवर, लाइक इंडियन फूड अगर आप खाते हैं तो
तो आपको कहीं ना कहीं थोड़े बहुत रिपीट मिल जाते हैं फ्लेवर का, यू नो सिमिलैरिटीज होते हैं, बट एवरी डिश हियर हैज डिफरेंट फ्लेवर्स. इट्स वेरी डिलीशियस ऑनेस्टली. और सबसे हैरानी की बात है कि सारा व्रत का खाना है, सारा मतलब बिल्कुल एकदम. तो आई वांट टू ट्राई राइस. मैं साबूदाना खाऊंगी. आई लाइक साबूदाना. देखा, तो मैं ट्राई करूंगी. तो अब हम खाएंगे खीर. और दिमाग देखो भाई, हम कौक से खा रहे हैं खीर. अच्छा, बेसिकली दूध में मखाने, दूध में मखाने डाले हुए हैं ना. दूध में मखाने और ड्राई फ्रूट्स. तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है then make sure to लाइक, शेयर, सब्सक्राइब and comment, and also for more such videos please download the ABP Live app and गो टू ABP अनकट. और अगर आप लोग ये नवरात्र थाली ट्राई करते हैं तो हमें जरूर टैग करिएगा और बताइएगा कि कैसा लगा ये, क्योंकि हमें तो बहुत मजा आया. मैंने कभी एक्सपेक्ट ही नहीं किया था ऐसा खाने को मिलेगा. थैंक्स प्रियंका, आई एम इंडेटेड टू यू. मेरी नवरात्रि बहुत स्पेशल हो गई. ABP न्यूज आपको रखे आगे.